सर्दी खांसी जुकाम बुखार हो गया है तो अवॉइड ओवर ईटिंग, अवॉइड इमीडिएट पिल्स, ट्राई टू टेक रेस्ट और टेक ल्यूकवार्म वाटर्स। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नर्सिंग ऑफिसर रुचि यादव। कैसे हैं आप सब? आई होप सभी अच्छे होंगे। और भाई सर्दियां आ गई हैं तो आज हम बात करेंगे कोल्ड कफ एंड फीवर, मतलब जुकाम खांसी और बुखार के बारे में। तो अभी आजकल सर्दियों का मौसम हो रहा है, तो सर्दी के मौसम में जब हमें सर्दी लग जाती है तो उसकी वजह से हमें जुकाम खांसी और बुखार हो जाता है। तो सर्दी से बचने के लिए सबसे पहले हमें अपने आप को कवर करना है गर्म कपड़ों के साथ। सेकेंडली, स्टॉप ओवर ईटिंग। आप कोशिश करें कि आप लिक्विड डाइट्स को प्रेफर करें, हॉट एंड वार्म सूप्स एक्सेट्रा। ट्राई टू कीप रेस्ट योर बॉडी। आप ज़्यादा टीवी फ़ोन वगैरह का यूज़ ना करें और अपने सेंसेस, जो हमारे सेंसेस हैं, उनको भी आराम दें। अवॉइड इमीडिएट टेकिंग पिल्स। एकदम से गोलियां ना लें, कोशिश करें अपने आप को नेचुरली स्ट्रॉन्ग और इम्यून बूस्ट रखें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।